अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप सभी का 2indian एनिमल अड्डा पर मोस्ट वेलकम है दोस्तों। और मैं अशफाक आज आप लोगों के लिए माशाल्लाह लेकर आया हूँ बहुत ही खूबसूरत क्वालिटी के और बहुत ही अच्छे रेट में और बहुत ही अच्छे कद काठी के सोजात बकरे, जो कि माशाल्लाह दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर है। तो माशाल्लाह जैसे कि दोस्तों आप लोगों ने वीडियो के अंदर देखा, ये टोटली दोस्तों 21 नग बकरे हैं माशाल्लाह, और जो सारे के सारे ही खस्सी बकरे हैं। और जैसे कि आपके सामने चमचमाते हुए नज़र आ रहे हैं माशाल्लाह दोस्तों, ये यही कंडीशन के अंदर दोस्तों अवेलेबल फॉर सेल है। और इनके अंदर है ना दोस्तों 11 बकरे जो है वो शिरोही नस्ल में है, और जो 10 बकरे हैं वो माशाल्लाह सुजात नस्ल में। और दोस्तों इन बकरों की मैं डिटेल्स बता रहा हूँ आपको। तो ये बकरे ना दोस्तों अभी 4 से लेके 6 दांत के ऊपर है। और दोस्तों मैं इनके वज़न की बात करूँगा ना दोस्तों, तो 65, 70, 75 किलो के इन तीनों कैटेगरी के बकरे दोस्तों इसके अंदर अवेलेबल फॉर सेल है। और दोस्तों मैं इन बकरे की लोकेशन बता दूं, तो दोस्तों ये हमारे अमन गोट फार्म की तरफ से हमको ये माशाल्लाह वीडियो आया है, जो कि हम लोग पिछले साल से लेके इस साल भी माशाल्लाह उनके वीडियोस अपलोड कर चुके हैं। जैसे कि आप लोगों ने दोस्तों 2 दिन पहले भी देखा, माशाल्लाह बहुत अच्छी क्वालिटी के दोस्तों बकरे हैं। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर ले, और साथ ही साथ में हमारे अमन भाई से कांटेक्ट कर ले। दोस्तों ये जो स्क्रीन के ऊपर आपके नंबर नज़र आ रहा है, ये आपके व्हाट्सअप पर भी अवेलेबल नंबर है, और ये आपके लिए कॉल के लिए भी अवेलेबल नंबर है। तो जो भाई को भी इंटरेस्टेड हो दोस्तों, आपको ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी मिल जाएगी माशाल्लाह, क्योंकि अभी ही मौका है आप लोगों के पास में ट्रांसपोर्ट चालू है। तो अल्लाह ना करे, खुदा ना खास्ता, पिछले साल की तरह अगर महाराष्ट्र के बॉर्डरों पे बकरे रुकाए जाते हैं तो बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती है आप सभी को। तो इंशाल्लाह दोस्तों अगर जो भाई लोगों के पास में जगह वगैरह है तो वो दोस्तों बकरे लाए, अपने दरवाजे में ला के रख दे 1 महीना पहले ही सही। और इंशाल्लाह अल्लाह पाक सभी भाइयों की, जो भाई कुर्बानी करने वाले, अल्लाह पाक उन सभी भाइयों की कुर्बानी कबूल और अल्हम्दुलिल्लाह नसीब करे। अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कर ले, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर ले।